आखिर ऐसे काम हमें क्यों करना पड़ता है जिसमें जान जाने का पूरा खतरा रहता है। आज सुबह मैं अपने भाई के साथ खेत में चला गया क्योंकि खेत में आज हमें पानी लगाना था। ज्यादा धूप होने के कारण खेत में दरारें पड़ गए थे और ऐसा ही चला रहा तो हमारी फसल पूरी सूख जाएगी। मैं फिर मोटर को शुरू करने के लिए गया लेकिन लाइन फाल्ट थी। लेकिन आज कैसे भी करके हमें लाइन को ठीक करना ही था, नहीं तो सारी फसल सूख जाती। इसलिए हम दोनों भाई घर चले गए और घर जाते ही मैंने मिस्त्री को बुला लिया। मिस्त्री को लाते ही सबसे पहले मिस्त्री ने मेन वाली लाइन को बंद कर दिया। फिर हमें लाइन कहाँ फाल्ट है ये ढूंढना था, इसलिए हम सारे लोग बिजली के तारों के नीचे से होकर जा रहे थे ताकि हमें लाइन कहाँ फाल्ट है ये पता चले। थोड़ा आगे जाते ही एक जगह से तार टूटी हुई दिखाई दी। फिर मिस्त्री ने खंबे पर चढ़ा और तारों को ठीक किया। उसके बाद मैं मिस्त्री का सामान लेके वहां से निकला और सीधे ही अपने खेत पे जा पहुंचा। जाकर सबसे पहले मैंने मोटर को शुरू किया। फिर ठंडे ठंडे पानी को पीकर मैं मिस्त्री के साथ अपने घर लौट आया। घर आकर मिस्त्री को मैंने पैसे दिए। फिर वो खुशी खुशी अपने घर